નમસ્કાર બીટીએસ ન્યૂઝ ચેનલના તમામ દર્શક મિત્રોને તથા સમગ્ર દેશવાસીઓને ચૈત્ર નવરાત્રીની હાર્દિક શુભકામનાઓ તથા સમગ્ર દેશવાસીઓને ઈદ મુબારક નમસ્કાર બીટીએસ ન્યૂઝમાં આપનું સ્વાગત છે આપણી સાથે હું છું રશ્મિ રાણા એક નજર આજના મુખ્ય સમાચારો પર સુરતમાં ફેઝ વેલ્ફેર એડ દ્વારા સુરતના લિંબાયત વિસ્તારમાં ઈદના પર્વ નિમિત્તે અનાજની કીટનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં બસો જેટલા જરૂરિયાતમંદ લોકોને ઈદની અનાજની કીટ વિતરણ કરવામાં આવી યુકેની ફેઝ વેલ્ફેર એડ દ્વારા રમઝાન માસ પૂર્ણ થતા ઈદના પર્વ નિમિત્તે અનાજની કીટનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું જે સુરતના લિમ્બાયત વિસ્તારમાં આવેલ મારુતિનગર ખાતે મનસુરી હોલમાં ઈદના પર્વને લઈ જરૂરી અનાજની કીટ વિતરણ કરવામાં આવી હતી યુકેની સેવાકીય સંસ્થા ફેઝ વેલ્ફેર એડ વતી મુખ્ય મહેમાન તરીકે હજરતકારી અહમદ અલી સાહેબ હાજી જુનેદભાઈ ઓરાવલા જાવેદભાઈ દેંદેન સહિત અને અનેક અગ્રણીઓ ઉપસ્થિત રહેતા તેઓના હોસ્ટેલ લિંબાયત વિસ્તારના બસો જેટલા જરૂરિયાતમંદ લોકોને અનાજની કીટ વિતરણ કરવામાં આવી હતી મહત્વની વાત છે કે યુકેની ફેઝ વેલફેર એડ નામની સેવાકીય સંસ્થા દ્વારા અગાઉ પણ અનેક સેવાકીય કાર્યો કરવામાં આવી ચૂક્યા છે જેનો અનેક લોકોને લાભ મળ્યો છે बिस्मिल uh, आज हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह रमजान में रोज़े की हालत में हम सब यहाँ पर लम्बात में मंसूरी हॉल में हम जमा हैं आज का प्रोग्राम है उल फितर प्रोजेक्ट यानी ईद में जो काम आने वाली चीज़ें हैं वो आज तकसीम की जाएगी और 200 सौ इस वक्त यहाँ पर तकसीम की जाएगी इंशाल्लाह इसमें सबसे बड़ा हाथ है यूके के वेलफेयर एड का क्या नाम है? फेज़ वेलफेयर एड का सबसे बड़ा हाथ इसमें जो है फेज वेलफेयर एड का है जिसके बाद हमारे भाई हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अली फलाही दामद बरका तोहम है और मौना साहब है और मौना मुफ्ती अफीफ साहब है मतलब है कि सबसे बड़ा हाथ अगर है तो फेज वेलफेयर एड का है और उसके साथ में लगे हुए जितने हमारे भाई बहने बेटियाँ माएँ और दोस्त और बुजुर्ग अहबाब वो सब उनके साथ लगे हुए लेकिन ये सारा का सारा जो प्रोजेक्ट है वो आता है मलिकपुर में अंजुमन मुस्लिमीन के पास और अंजुमन तालीमुल मुस्लिमीन उसका सारा हिसाब किताब सही करने के बाद एक मेहमान के तौर पर हम सबको यहाँ दावत देते हैं यानी यूँ समझो कि मजलिस फैद सुलेमानी को दावत देते हैं बाकी असल जो काम करने वाला जो ट्रस्ट है वो फेज वेलफेयर एड है तो वो वो बस लोगों को यही कहना चाहूंगा सबसे पहले तो यहाँ जितनी माँ बहन बैठी है उनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि रमा के रोजे की हालत में यहाँ पे आना इतनी गर्मी में आना भूख प्यास को बर्दाश्त करना और मैं यहाँ मेरे दाएं बाएं जितने मेहमान आने के राम है उनको भी कहूंगा कि बहुत मेहनत से वो लोग लो यहाँ पर आए हैं अल्लाह सबके आने को कबूल फरमा दे ट्रस्ट ट्रस का शुक्रिया अदा करूंगा चाहे वो फेज वेलफेयर एड हो चाहे मुस्लिमीन हो मलिकपुर वाले सबका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने ये जो काम हमको सुपुर्द किया और अल्लाह के फजलो करम से पूरी अमानत के साथ ये जो काम हुआ है और मैं इनको कहूँगा बार बार अल्लाह उनको भी ये शादत का मौका दे और हमको भी ये शादत का मौका दे कि हम इस तरीके से गरीब मिसकिन यतीम बेवा लाचार मजबूर की मदद करते रहे ईद के त्यौहार में लोगों को यही मैं कहूँगा कि बहुत ही खुशी का दिन है और बहुत ही अपनाइत का दिन है आपस में मोहब्बत बाँटे आपस में मबदत बाँटे सुकून बाँटे और सबको ये कहूँगा कि अपनी हिफाजत के लिए सबसे बड़ी है नमाज कुरान को अपनी ज़िंदगी के लिए एक राह बनाए और उसी पर चलने की कोशिश करें